हीट प्रॉब्लम इन बॉडी। अक्सर लोगों का मिजाज गर्म होता है। उनका मैदा गर्मी बनाता है, जिसकी वजह से उन्हें जिस्म में गर्मी की शिकायत रहती है। और अक्सर गर्मियों के मौसम में ज़्यादा गर्मी होने की वजह से नज़ला, ज़ुकाम, बुखार की शिकायत रहती है। कोई गर्म चीज़ खाने से जिस्म में इन्फेक्शन हो जाता है। अक्सर मुंह में छाले निकल आते हैं। जिस्म में बुखार की हिद्दत ज़्यादा हो जाती है। खून में भी हिद्दत होती है। जिगर और मैदा गर्मी बना रहे होते हैं। इसका इलाज क्या है? इसका इलाज बहुत ही आसान है। यूनानी दवाखाना नीलोफर के फूलों को खुश्क कर लिया जाता है और इसको तमाम अलामात होने की सूरत में या एक अलामात होने की सूरत में इसे इस्तेमाल किया जाता है। आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं। सबसे पहले नीलोफर के फूलों को ले लें। आप पंसारी से 1 पाव के करीब फूल ले लें और आप इसे 5 फूलों को रोज़ाना इस्तेमाल करें। इसका मुसलसल इस्तेमाल जिस्म को डिटॉक्स करेगा, खून की हिद्दत कम करेगा। आइए इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो जानते हैं। सबसे पहले 5 अदद फूलों को अच्छी तरह धो लें। हाथों से मसल कर धोने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ 5 या 6 बार इसका पानी चेंज कर लें तो ये साफ़ हो जाएंगे। अब इन फूलों को 1 गिलास पानी में मिट्टी के बर्तन में सारी रात के लिए या 12 घंटे के लिए पानी में भिगो दें। सुबह निहार मुँह इन फूलों को किसी चम्मच या कांटे से उतार कर फेंक दें और पानी को फूलों को हाथ ना लगाएं। अब इस पानी को छान लें। इस पानी में बताशे मिलाकर आप इसे पी सकते हैं। अगर आपके पास बताशे नहीं हैं तो आप इसमें शहद या शक्कर भी शामिल कर सकते हैं। आप इसे जब निहार मुँह इस्तेमाल करेंगे तो ये जिस्म में ठंडक पैदा करेगा और जिस्म की तमाम गर्मी दूर करेगा। नज़ला, ज़ुकाम, बुखार में ये बेहतरीन दवा है। गर्मी के मौसम में आप इसे 5 या 7 दिन तक निहार मुँह पिएं। लंबे अरसे के लिए इस्तेमाल ना करें। ये मैदे की गर्मी हो या जिगर की गर्मी हो, खून में हिद्दत हो, किसी भी किस्म का इन्फेक्शन हो, उसे ख़त्म करता है। अक्सर गर्मियों में नज़ला ज़ुकाम होने की सूरत में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। सर्दियों में इसे इस्तेमाल ना करें, ये सिर्फ़ गर्मियों के लिए है। ये यूनानी दवाखाने पर तैयार करदा शरबत में भी दस्तयाब है और ये आप वहाँ से भी हासिल कर सकते हैं। लेकिन उनका बनाने का तरीका कुछ और है। वो इसको उबाल कर जोश देकर बनाते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा चीनी शामिल होती है। शुगर पेशेंट चीनी की वजह से इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो आप इसे घर में ही बनाएं। ये बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं, नीलोफर के फूल, और आप इसे घर में बना सकते हैं। इसे जोश देने की या पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही कदीम नुस्खा है और बहुत ही आसान और सस्ता है। जो लोग नज़ला, ज़ुकाम, बुखार के लिए एंटीबायोटिक्स खा रहे होते हैं, अक्सर उसकी वजह से उन्हें गर्मी महसूस होती है, तो एंटीबायोटिक्स खाने की ज़रूरत नहीं, आप इसे इस्तेमाल करें। ये बेहद मुफीद है। छोटे बड़े बच्चे बूढ़े भी इसे खा सकते हैं। आप इसे घर में बनाएं और रोज़ इस्तेमाल करें, लेकिन 5 या 7 दिन से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। ये जिस्म को ठंडक देगा। आँखों में अगर ख़ारिश और गर्मी हो रही है, आँखों में भी गर्मी हो जाती है, तो वो भी बेहतरीन दवा है आँखों के लिए। आप इसमें ब्राउन शक्कर मिलाकर इस्तेमाल कर लें। ये बेहद फ़ायदेमंद है।